Hello everyone. There is a very minor difference present between breath sounds. तो आज हम बात करेंगे ब्रेथ साउंड्स के बारे में, जो कि ओरिजिनेट करती हैं इन लार्ज वेसल्स में से। ये लार्ज वेसल्स में प्रेजेंट होते हैं कुछ सीलियास, जो सीलियास वाइब्रेट करते हैं ड्यू टू टर्बुलेंस। टर्बुलेंस क्यों होता है? क्योंकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा एयर भर जाता है उन एयर वेज के अंदर। यहाँ पे सीलियास प्रेजेंट होने की वजह से यहाँ पे कुछ वाइब्रेशन प्रोड्यूस होता है, जो ट्रांसमिट होता है बाकी लंग टिश्यूज़ में, और फिर वो ट्रांसमिट होता है सरफेस पर, जो कि हम सुन सकते हैं थ्रू स्टेथोस्कोप। अब हम बात करेंगे इनके टाइप्स के बारे में, जो कि 2 टाइप होती है। सबसे पहले नॉर्मल ब्रेथ साउंड्स और फिर एबनॉर्मल ब्रेथ साउंड्स। नॉर्मल ब्रेथ साउंड्स जो कि हम नॉर्मली किसी भी लंग में हम सुन सकते हैं। बाकी एबनॉर्मल ब्रेथ साउंड्स जो रहती हैं वो सिग्निफाई करती हैं किसी भी पैथोलॉजिकल कंडीशन को। अब हम बात करेंगे नॉर्मल ब्रेथ साउंड्स के बारे में, जो कि 3 तरह की होती हैं: ब्रोंकियल साउंड्स, ब्रोंकियोवेसिकुलर साउंड्स, वेसिकुलर साउंड्स। के बारे में हम डिटेल में पढ़ें उससे पहले हमारे लिए जानना बहुत ज़रूरी रहता है कि क्या चीज़ें हैं जो बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं। ये लोकेशन, उसके बाद ड्यूरेशन, इंटेंसिटी, पिच एंड टाइमिंग। लोकेशन इसलिए इम्पॉर्टेंट है क्योंकि वो किसी भी पैथोलॉजिकल कंडीशन को उसका लैंडमार्क प्रॉपर्ली जस्टिफाई करती है कि क्या हो सकता है, किस तरह का पैथोलॉजिकल कंडीशन है लंग्स में। अब हम बात करेंगे ड्यूरेशन के बारे में। ड्यूरेशन जो रहता है वो मेजरली बहुत इम्पॉर्टेंट होता है, क्योंकि वो बताता है कि कितना देर तक साउंड जो है वो लास्ट कर रही है। फिर इंटेंसिटी के बारे में, वो कितना लाउड है, पिच कितना हाई है, कितना लो है उसका साउंड, टाइमिंग कि कितनी देर तक वो रेस्पिरेटरी साइकिल में इंस्पिरेशन के टाइम पे हो रही है या एक्सपिरेशन के टाइम पे हो रही है। अब हम आइडिया लेंगे जितनी भी सारी नॉर्मल ब्रेथ साउंड्स हैं उनके बारे में थोड़ा थोड़ा ब्रीफली। तो ब्रोंकियल साउंड्स जो रहती हैं वो जो लार्ज एयरवेज रहता है वहाँ से प्रोड्यूस होती हैं। ब्रोंकियल साउंड्स मोस्टली जो रहती हैं वो हाई पिच्ड रहती हैं और फर्स्ट और सेकंड इंटरकोस्टल एरिया में मिलती हैं, और ये इसमें दोनों इंस्पिरेटरी फेज और एक्सपिरेटरी फेज दोनों मिलता है। अब इसका इम्पोर्टेंस ये रहता है कि यूजुअली ये जो साउंड सुनाई देती हैं वो अपर रीजन ऑफ लंग में सुनाई देती हैं, लेकिन अगर निमोनिया के टाइम पे ये क्या होता है कि ये सुनाई देती हैं लोअर एंड पेरिफेरल रीजन ऑफ लंग्स पे। वो क्यों सुनाई देती हैं? क्योंकि कंसोलिडेशन ऑफ लंग्स हो जाता है। अगर कभी भी ब्रोंकियल साउंड्स ऐसा हो कि वो अपर रीजन ऑफ लंग की बजाय लोअर रीजन ऑफ लंग पे सुनाई दें, उसका मतलब ये होता है कि कंसोलिडेशन ऑफ लंग्स पक्का हो चुका है। उसका मतलब ये है, और यही बात मैंने लास्ट अपनी वीडियो थी उसमें भी यही बात बताई थी। अब हम बात करेंगे ब्रोंकोवेसिकुलर साउंड्स के बारे में। ये मोस्टली जो सुनाई देती हैं वो पोस्टीरियर सरफेस ऑफ लंग पर सुनाई देती हैं। ये सिर्फ इंस्पिरेटरी फेस को थोड़ा कवर कर, मतलब पूरा इंस्पिरेटरी फेस कवर करने के बाद ये 1/3 एक्सपिरेटरी फेस कवर करती हैं, और ये इन बिटवीन द 2 स्कैपुलास ये सुनाई देती हैं थ्रू स्टेथोस्कोप ऑन द पोस्टीरियर सरफेस ऑफ लंग्स। और फिर हम बात करेंगे हम वेसिकुलर साउंड्स के बारे में। ये मोस्टली पेरिफेरल नॉर्मल ब्रेथ साउंड्स रहती हैं, जो कि पेरिफेरल साइड ऑफ लंग्स पे सुनाई देती हैं। ये बहुत ज़्यादा ही सॉफ्ट, शॉर्ट और स्मूथ रहती हैं, और ये यूजुअली इंस्पिरेटरी फेस कवर करती हैं बजाय एक्सपिरेटरी फेस कवर करने के। अब हम यहाँ पे देख लेंगे कि क्या कहाँ वो साउंड सुनाई देंगी। तो पर्टिकुलरली इस रीजन में और इस रीजन में हमको सुनाई देंगी ब्रोंकियल साउंड्स, जो कि यूजुअली एक नॉर्मल हेल्दी लंग का सिग्निफिकेंस रहता है। और जो पेरिफेरली और वेसिकुलर ब्रेथ साउंड्स हैं वो आपको पेरिफेरी पर सुनाई देंगी बिलो द 4th इंटरकोस्टल स्पेस। और बाकी मैंने बता ही दिया था, ब्रोंकोवेसिकुलर साउंड्स जो रहती हैं वो पोस्टीरियर सरफेस पे मिलती हैं।
अब हम बात करेंगे क्रैकल्स के बारे में। क्रैकल्स मोस्ट ऑफ द टाइम इन्हें हम रियल्स भी बोलते हैं, जो कि हम मोस्ट कॉमनली सुनते हैं। और ये एक तरह का ब्रेथ साउंड रहता है जिसमें डिसकंटिन्यूस टाइप ऑफ ब्रेथ साउंड हमें देखने के लिए मिलता है। इसमें यूजुअली एक एक्सप्लोजिव पॉपिंग बबलिंग साउंड सुनने को मिलती है। क्यों मिलती है? क्योंकि जब लंग्स के अंदर फ्लूइड बहुत ज़्यादा एक्यूमुलेट हो जाता है, बबल फॉर्म हो जाता है, तो वो पॉप हो जाता है। उस टाइम पर जो आवाज़ हमें सुनने को मिलती है उसको हम रिल्स बोलते हैं। ये बहुत ज़्यादा डिसकंटिन्यूस रहती है और क्लिंगी साउंड रहती है बहुत ज़्यादा। ड्यूरिंग इंस्पिरेशन हम सुनते हैं। अब हम बात करेंगे वीजेस के बारे में, जो कि एंड ऑफ इंस्पिरेशन और अर्ली एक्सपिरेशन के टाइम पर हमें सुनने को मसल टोन जो रहती है वो रहती है वीजेस। स्मॉलर ल्यूमेन होने के कारण वीज सुनाई देती है। बहुत ज़्यादा कंस्ट्रिक्शन ऑफ ल्यूमेन रहता है उस टाइम पे सुनाई देती है। तो आप इसे समझ जाएंगे कि ये मोस्ट ऑफ द केस टाइम COPD के केसेस में सुनने को मिलेगी, या फिर कोई भी ऐसी ऑब्स्ट्रक्टिव कंडीशन लंग की उसमें सुनने को मिलेगी। कोई भी कार्सिनोमा हो गया या कुछ भी, उसमें वीजेस सुनने को। वीज में एक प्रोमिनेंट फीचर रहता है, कभी वीज हाई रहती है और कभी वीज लो रहती है। तो हाई पिच की जो वीज रहती है वो इसलिए रहेगी क्योंकि जो लंग्स का ल्यूमेन है या फिर हमारी एयरवेज का ल्यूमेन है, वहाँ पर बहुत ज़्यादा कंस्ट्रक्शन या ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट हुआ है इस वजह से। लेकिन अगर लो वीज सुनाई दे रही है, उसका मतलब ये सिग्निफिकेंट करता है वो कि वहाँ पर जो एयरवेज हैं वो बहुत ज़्यादा डायलेट हो गई हैं और लार्ज एयरवेज की तरफ सिग्निफिकेंट शो करता है। तो हम बात कर रहे थे स्ट्राइडर्स के बारे में, जो मोस्ट ऑफ द टाइम कंटिन्यूस टाइप के रहते हैं, मोनोफोनिक रहते हैं। ये सिमिलरली वीज की तरह रहते हैं। लेकिन ये क्यों कॉज होते हैं? क्योंकि एक्स्ट्रा थोरेसिक एयरवेज में कोई ऑब्स्ट्रक्शन हुआ है और ये ब्रीदिंग के टाइम पे आपको बिना किसी इंस्ट्रूमेंट के भी सुनाई देते हैं। हम बात करेंगे स्टटर्स के बारे में। स्टटर्स को मेजरली रोंकाई भी बोलते हैं। ये बहुत ज़्यादा हार्श डिसकंटिन्यूस साउंड रहती है जो कि हम ट्रैकिया और लैरिंक्स के अराउंड सुनते हैं। ये यूजुअली म्यूजिकल क्वालिटी की बिल्कुल नहीं होती है और ये सिमिलर एज स्नोरिंग सुनाई देती है। ड्यू टू ऑब्स्ट्रक्शन वगैरह ये क्रिएट होती है। एंड नाउ आई वांट यू पीपल टू लिसन सम साउंड्स लाइक सम क्रैकल्स। These are crackles which I have recorded. Wheezing, you can listen wheezes, how wheezes look like. And now these are striders. Now these are ronkais.